अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको विज़िट करवाते हैं कश्मीर आबशार का, जो कि आज़ाद कश्मीर के दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद से 15 किलोमीटर पहले दुलाई के मुकाम पर वाक़ है। ये आबशार आज़ाद कश्मीर की मशहूर और मारूफ़ आबशारों में से एक मशहूर आबशार है। यहाँ पर हर साल बेशुमार फैमिलीज़ आती हैं जो कि अपने बच्चों के साथ यहाँ पर लुत्फ़ अंदोज़ होती हैं। तो इस आबशार के अंदर आपको आबशार के साथ साथ एक स्विमिंग पूल भी मिलता है जो कि नहाने के लिए है, और इसके साथ साथ आपको दरियाए नीलम के अंदर बोट राइडिंग भी करवाई जाती है, जो कि मुकम्मल सेफ्टी और हिफाजती इंतज़ामात को मद्देनज़र रखते हुए करवाई जाती है, और पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ़ कंपनी चिनार बोट राइड करवाती है। आप इस बोर्ड का ऑनर इसके बारे में बताइए कि कैसे करते हैं मुज़फ़्फ़राबाद कश्मीर के अंदर, बल्कि पूरे कश्मीर के अंदर ऐसा एडवेंचर कहीं पर भी नहीं है। ठीक है, तो राफ्टिंग चलती है लेकिन राफ्टिंग की सेफ्टी वो नहीं होती जो बोर्ड की सेफ्टी है। रिजर्व बोर्ड हमने साफ रखी हुई है। अच्छा, यहाँ पर रखते हुए हमें तकरीबन 3 साल हो गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कभी भी कोई हादसा नहीं हुआ। लोग बहुत अच्छा इंजॉय करते हैं और इंजॉय तो लुत्फ़ इतना होते हैं कि एक राउंड के बाद दूसरा यानी वो 2 4 राउंड खुशी से लगाते हैं। तो इसके अंदर हमारा ये होता है कि लाइव वेट रखते हैं। बोर्ड के अंदर हमारी 8 सीटें मौजूद हैं, लेकिन हम 8 बंदे बिठाते हैं, 4 6 5 6 5 सीटें लोग बिठाते हैं ताकि जितना हम ईज़िली चला सकते हैं और लोगों की जानब से खेला नहीं जाता, उनको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ देकर हम अपना काम करते हैं। ये जो टूरिस्ट आते हैं पाकिस्तान से, जी, स्पेशल उनके लिए फॉरम से आते हैं, जो भी कश्मीर के अंदर नहीं होता है उसके लिए हम स्पेशल जो रखा है, उनको एडवेंचर और इंजॉय का दिया हुआ है। यहाँ पर इस तरह का हम बल्कि चैलेंज भी कर देते हैं कि इस तरह का कहीं नहीं है, और बल्कि मैंने खुद भी जाके देखा। पहले मैं कंपनी से सुनता भी इस तरह का कश्मीर के अंदर नहीं है, लेकिन जब मैंने खुद नज़र दराई जाके देखा मुझे कोई ऐसा नज़र नहीं आया। तो कोई कंपनी है आपकी? जी, चिनार बोट राइड के नाम से कंपनी रजिस्टर्ड है, तो प्राइवेट है, और उसका तकरीबन ये 3रा पॉइंट है। कराची में भी है, मतलब इधर मगर रावल डैम पे भी है, इधर आज़ाद के इधर सॉरी रावल डैम पे और इधर ये 3रा पॉइंट।
और इनका एंजॉय कर रहे हैं लोग। नेक्स्ट कर रहे हैं और नेक्स्ट प्रोग्राम हमारा ये है कि हम प्रैक्टिकली झील की तरफ प्रोग्राम वहाँ पे इंशाल्लाह लोगों का देख रहे हैं रुझान माशाल्लाह जितना बढ़ रहा है। आजकल वैसे कुछ खिलाफ कुछ से काम कर रहे हैं, लेकिन लोगों का रुझान है वो और आजकल बहुत खुशी आपसे मिल के, ये हम देखते हैं।